खून किस चीज का वैसे जी? मुझे लगता है इसको तुमने बंद क्यों नहीं रखा? ना खोल मेरा भाई, यहाँ से देखते हैं। जाता भाई मुझे काट लेगा ये। So hey guys, welcome back to my new vlog। आप देख रहे हैं एस्केप पेट हाउस 1। तो जब वहाँ क्या कर रहे हो हैं? लालची रहना तुम लोग यार। आ जाओ यार, देखने पे कोई गुनाह है यार? बहुत बड़ा गुनाह है, बहुत बड़ा है। हाँ भाई क्या करना है? बहुत बड़ा गुनाह है। किधर है मेरा तोता? किधर है अभी मेरा तोता? मैं बढ़िया, आप ठीक है? एक बच्चा पूछ रहा था भाई तोता आपने कितने का लिया अभी? बताओ कितने का लिया? हाँ यार ये इनके रेट्स नहीं होते, इनकी मोहब्बत होती है। ये हमने अपनी मोहब्बत से ली है। कोई बंदा भी अपनी मोहब्बत से ले सकता है। ये कह सकते हैं कि कल हमने बहुत जिद करके, बहुत मेहनत करके लिया है। वो दे रहा भी नहीं था, लास्ट बचा हुआ था उसके पास। हाँ सही कह रहा है। तो गाइस खान लाला की बात सुनी आपने? ये क्या कहता है? बहुत बढ़िया। अब हम चलते हैं पेट हाउस, इनको लेके जाते हैं। लेकिन इसको नहीं ले जाते हैं। इसको क्यों नहीं ले जाना यार? ये वहाँ तंग करेगा, उड़ जाएगा। हाँ भाई इसका जब वहाँ घर बनेगा फिर। जैसे कि आप तो इन लोगों को जानते हैं ना, ये तो हमारे ये तो बड़े तेज हैं, प्यारे प्यारे से तो काटता है भाई। इनको ले जाते हैं वहाँ पे, इनकी दोस्ती करवाते हैं। ये ओगी के साथ बहुत भिड़ते हैं तो इनकी दोस्ती करवाते हैं। यार खान तेरा नाम एक ही हम रखेंगे, खान लाला नहीं बुलाएंगे। या खान ठीक है यार, खान ठीक है। हाँ ठीक है। कहाँ खान लग रहा है ये? जहाँ भी जाएंगे बेइज्जती हो जाएगी हमारी। नहीं, ये कहाँ से जिमड़ू लगता है? जिमड़ू जिम्मी तो लगता हूँ, जिमड़ू। अबे छोटा सा जिम्मी, छोटे से कद वाला लगता नहीं है। खान होता है वो, खान वाला होता है। लाला बुलवा ले अपने आप को, लाला ठीक है। नहीं भाई, खान ठीक है भाई। खान, मेरा नाम भी खान है यार, सब खान बुलाते हैं। खान ठीक है। हाँ चलो भाई खान। अभी खान क्या कर रहा है? खानी चले फिर पेट हाउस। चलो चाबी उठाते हैं, चलते हैं यार। इधर इनका ख्याल रखना है। किधर गया हमारा यार? ये उड़ ना जाए, ठीक है? कल इसका पिंजरा खुला हुआ था। हाँ ये बात सही है। मेरे दोस्त, मैं आ रहा हूँ, 2 मिनट में आ रहा हूँ, आप टेंशन न लो। मैं अभी आऊंगा, आपके साथ खेलूंगा जैसे कल खेले थे। इनको खाना दिया? ये बताओ ये क्या भाई खाना इन्होंने बहुत। हाँ ये खाना डाल दिया इसको। हाँ से अच्छा सही किया। ये देखो चूरी बनाई है इसके लिए हमने। छोटू इधर आ। कभी खाने नहीं चूरी खाई हमने, इसको चूरी खिला दिया। ओए इसका नाम क्या था? इसका नाम गाइस ने बताना था आपको। इसका नाम क्या? ओए काट रहा है। ओए ओए क्या कर रहा है तू? आईफोन दिखा रहे हो? आईफोन दिखा रहे हो? वो भी यही कह रहा है। कह रहा मुझे बार बार आईफोन दिखा रहे हो। तेरी तरह नहीं है, जेलस नहीं होता, समझ आई है। अबे जेलस की क्या बात है? खान तू इससे समझा ना यार, समझा रहा हूँ तो उसी टीम का भूल जाता हूँ मैं। मैंने यार जाने छोटे से काम ना, तुम लोग होते हो। खान को लेते इसके लिए तो जा, और तू होता है वहाँ से ना पेट हाउस से। मैंने छोटे से काम करना, बाहर में वो करके आ रहा हूँ। ठीक है मोबाइल लेते जाओ। बड़ा काम करना चाहिए, बड़ा काम करना है। छोटे मोटे काम से काम नहीं चलता। हम चलते हैं अपना ये पेट हाउस पे। चल यार चलते हैं जल्दी से। वहाँ पे जाके इनकी योगी से दोस्ती करवानी है। आप जाओ, छोटा बड़ा जो काम है वो करके आओ। क्या भाई, हम जा रहे हैं। हाँ आइंदा से ये छोटा बड़ा कुछ नहीं करना यार। मेरा भरा क्या कह रहा है? कैसे हो? ठीक हो? ठीक है। वो ठीक है तुम ठीक है? विवाह की में हमारा भी ठीक है यार। इनको कहो लाइक कमेंट करें यार, इनको बोलो ना। लाइक और सब्सक्राइब और खाइलन ऊपर धोपे हम। ये ट्रांसलेट कर दूं, ये कह रहा है भाई लाइक और सब्सक्राइब करो। ऐसे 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 बटन दबा दो ऐसे। देखा यार, ये बहुत मारता है यार। ये मेरा भैया यार किया करो यार बच्चे। चल यार जल्दी चलते हैं। यार गाइस, हमें ना पता चला है कि हमारे पेट हाउस में ना एक और डॉगी आया हुआ है। तो हम वो देख रहे हैं कि वो कौन सा डॉगी है यार। वहाँ दरवाजे से हमें एंटर ही नहीं होने दे रहा। यहाँ से देखते हैं कौन सा डॉगी है भाई। ओए ये क्या? दुकान वाला भी अंदर गया हुआ है। मुझे इसने कहा वहाँ से जाके देखो यार, डॉगी आया हो, कोई डॉगी आया हुआ है। खुद अंदर घुस गया। ये क्या देख रहा है यहाँ से? चोरी चोरी हैं? क्या था भाई? मुझे काट लेगा ये। ओए यार इसको तो बचाना पड़ेगा यार। खान लाला को बचाना है, लाल खान को। तो तुम लोगों ने भी उसको बचवाना है। ये पिंजरा उठाओ, मैं देखता हूँ होगी वालों को, जो डॉगी है ना इनको देखता हूँ। पीछे के बैठ। बचा रहा हूँ। ओए तेरा ना कुछ कह। ओए पीछे पड़ गया हमारे। जिम्मी क्या कह रहा था? ओए क्या हुआ है? जिम्मी क्या हुआ मेरा भाई? क्या हुआ तुझे? क्या हुआ? किसी ने कुछ कहा है? बता। जिम्मी ओए मोबाइल ना खींच लियो यार। जिम्मी ओए होए, ये तो नया मेहमान आया हुआ है। ओए ओके क्या कर रहे हो? डर रहे हो तुम? तुम खान को बचाने आए, उल्टा तुम ही डर रहे हो। पानी भी काटता है यार, हम तुझे खाना नहीं डालते। छुप जाओ तुम क्या कह रहे हो? इनको नहीं निकालने वाले, ये खा जाएंगे। अंदर भी खड़ा है यार, वो भी निकल आएगा। इनको, ये छोटे मासूम बच्चे हैं यार, ये खा जाएगा इनको। हाँ सही कह रहे हैं, इनको बाहर ना निकालना, ये खा जाएंगे। लेके जाते हैं यार, इधर नहीं रख सकते बच्चे। हाँ ये भाई यहाँ जितने भी जानवर है दरिंदे बने खड़े हैं। ये देख। उधर आओ। अंदर क्या आया हुआ है मेरे भाई? ना खोल मेरा भाई, यहाँ से देखते हैं। वो खाता है गंदा। क्या है अंदर? ये दोस्ती के काबिल नहीं है, ये खा जाएंगे इसको। खोलने वाला यार, ये खा जाएंगे। बच्चे तुम देख रहे हो ना, ये खाते हैं इसको। हाँ तो इससे तो मिलते हैं। इधर देखो, क्या नाम है तेरा?
ए शुशु, ए शैम्पी, क्या हुआ है? बस बस हाथ ना लगा, चल आजा यहाँ चलते हैं, आजा उठा ले, यहाँ ये इधर नहीं छोड़ सकते हम। होगी भी दरिंदा बना खड़ा खाने के लिए तैयार खड़ा है। आओ देख रहा है देख कैसे रहा है। आओ वहाँ पे। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है मेरे भाई? ठीक, तुम सुनाओ। ठीक, आप सुनाओ, तबीयत से ठीक है आपकी? ये बंदा मेरा देखा हुआ लगता है यार, क्या पता कहाँ से सबको ही देखा हुआ है। टॉफी जो बना वो जिसने हमें टॉफी दी थी गिफ्ट, थैंक यू यार। आज क्या ले आयो? आज इनका कुछ भी नहीं रहा। सोच से यार आज बात आ मिलने गया। आगे, ये बढ़िया बात है। हाँ बढ़िया और बताओ। लेके आऊंगा। ओके यार मैं पता क्या कहता हूँ यार, यहाँ पे हम इनको ना नहीं छोड़ सकते, ये ना खा जाएंगे। जितने भी यहाँ पे डॉग्स खड़े हैं ना, ये सारे इन पे अटैक कर देंगे। तो इससे बेहतर है कि हम इनको ना वापस ले जाते हैं फार्म हाउस। हाँ सही कह रहा तू, लेके चलते हैं यार। ये वैसे भी अंदर एक जो मोटा सा है अभी हमें खा रहा था, ये तो मासूम बच्चे हैं यार, इनको लेके जाते हैं। हाँ उठा ले यार इनको। भाई साहब फाइनली हम घर पहुंच चुके हैं और ये डेस्क लेके आ गए। खाना ला, चल यार अंदर चल, जल्दी से आ यार। हाँ यार चल। ओए गाड़ियाँ धो रहा है ये, इसको रखी, मैं जरा अमार से मिलता हूँ। अमार इधर मेरा भरा क्या कर रहा है? अमार कैसा है? गाड़ियाँ धो रहा है? अच्छा किधर जा रहे हो? वाह कमाल है मेरा भाई, आज छुट्टी मिल गई है। गाड़ियाँ धो रहा है गाड़ियाँ। ओए खान किधर है? क्या कर रहा है? मैं जरा इससे मिल रहा हूँ, तू ये डेस्क तो रख, मैं आया। खान अच्छा यार, ये गाड़ियाँ कैसे प्यारी लगती हैं यहाँ खड़ी हुई। आया है क्या लुक आ रही है। हाँ क्या कह रहे हैं? हाँ अबे क्या हुआ है? ये क्या खून किस चीज का है यार? ये क्या है? तोता किधर है? ओ तोता किधर है? उठ जा। मैं तेरे साथ था, मुझे क्या पता। को बे ढूंढ यार उसको, बैठ गया फिर वहां पे। ये खून किस चीज का है वैसे? ये मुझे लगता है बिल्ली तो नहीं उठा के ले गई। कल उसके ऊपर भी पड़े यहाँ पे। कल भी ऐसे हमला करी थी, मुझे शक था यार। वैसे यार ये तोता का है हमारा। लिया था यार, तुझे पता तो है कितनी मुश्किल से लेके आया था मैं। ये इसका पर यहाँ भी है। यहाँ देख यार, यहीं कहीं होगा। देख मुझे लगता है अभी उसने ताजा हमला किया, क्योंकि खून ताजा यार। जल्दी से आ यहाँ, ढूंढ। ये फल पड़े उसके, मुझे लगता है खा गई है ये यार। तोता वाला खा गई बिल्ली यार। यार जी भी तुम्हें मना कर रहा था कि यार उधर नहीं जाना, तोता का अकेला छोड़ के। कल भी वो हमला कर रही थी। ओ यार हमारा तोता गया। तोता यार आपने इतना शोर क्यों मचाया यार? आपको शोर की पड़ी? हमारा तोता बिल्ली खा गई है। बोला तो तुझे उतरा था यार, मुझे भी देखना था। मैं स्कूल से आके मुझे उसको देखना था। आपने बिल्ली के सामने छोड़ा होगा उसको, मुझे पता है आपने छोड़ा होगा। मैं आपके पापा को बताऊंगा मेरे तोता। कहा गया? नहीं मैं आपको पापा को बताऊंगा। पापा को बताने जा रहे? मैं ये भी बताऊंगा कि मर गया तोता। नहीं बताना यार प्लीज। मुझे चाचू नहीं यार, नहीं आपके पापा ने हमें नहीं छोड़ना यार, मारेंगे। रहने दो प्लीज। ठीक है नहीं बताता। की बात है। बिल्ली कहाँ से है यार? ये कंफर्म है हमारे के काम होंगे, क्योंकि ये देखो सामने गाड़ियां धो रहे हैं सामने। ये यार इतना भाग रहा है, कुछ बंदा कहे कि हाँ पे मुझे नहीं पता। ओए इसके इधर ये देख, बिल्ली खा गई हमारा तोता। पागल हो गया है? किधर तोता किधर है? मोहित किधर है? तोता किधर है? तोता को मैंने बिल्ली ले गई, ये देखो कौन पड़ा। मतलब हमारे दिमाग लगा गया था। मैं किधर गए थे तुम लोग? तुझे मैं क्या गया था, यहीं ख्याल रखना उसका। कहा था किसी काम की नहीं यार तुम लोग। दिखा यार, बैठी थी। क्या तू कैमरे पे दिखा रहा है? यार मोहित आप किधर थे बताओ? आप यहीं थे? मैं अंदर गया था। मैं आप तो स्कूल थे यार। तू कमाल करता है यार। कितनी प्यारी चूड़ी बनाई थी उसने। मैंने मेरा तोता ना मैं तुम्हें नहीं छोड़ना। कितने वहाँ पे कितने ड्रामे करके उनसे तोता लिया था, एक ही तोता मेरी बात सुन, मेरा तोता नहीं मिला, मैं तुझे नहीं छोड़ना। बता, मैं तेरे जिम्मे लगा गया जिम्मी। ढूंढो उसको, जाओ। ये मैंने रो के लिया था, ये आगे तोता पड़ा था। मुझे नहीं पता। ये देखिए ये क्या है? ओए ये खून किसका है? यार उसी तोते का खून है यार। मुझे क्या पता है? और ये भी देखे आप, ओए ओ भाई साहब ये उससे मार रहे हैं उसने। नहीं उसके नहीं है, ये उसके नहीं है, ये उसके नहीं है। मैं नहीं मानता। ये उसकी गई है। इसको तुमने बंद क्यों नहीं रखा? जवाब दो। हमारे के काम में ये देखिए सामने गाड़ियां धो रही है, ये देख। वो अपना काम कर रहा है वहाँ पर। तुम मैं छोटे से काम के चले, तुमसे कोई काम सही से नहीं होता यार। हम क्या पैदा नहीं गए वैसे, घूमने काम नहीं इसको साथ लेके जाते ना। हाथ एक बार सब जेब में डाल के जाते। दिमाग खराब कर रहा है, मतलब टेंशन में तो दिमाग खराब कर रहा है हमारा। ऐसा ढूंढवाओ सही कहीं होगा यार गार्ड हुआ है उधर, उसे सारा हम ढूंढ के आए खड़े, मुझे तो ढूंढवाओ यार। आ गई है बिल्ली, मुझे लगता है उसे। यार गाइस इतना कुछ समय, इतना अच्छा मूड था, सारा मूड खराब कर दिया। मैं जाता हूँ ढूंढता हूँ, किधर किन्होंने बेचारा मैं यार ड्रामे चेक कर, मैं काट रहा हूं ऊपर से यार, काम चेक कर इसका। गाइस यार आज के लिए बस इतना ही। कल वाले व्लॉग में बताऊंगा क्या है क्या नहीं, ढूंढता हूँ मैं। आज के लिए इतना मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।